6। इसको लिख सकते हो 2 पर 4 पावर गुना 0.16 गुना 2 पर कितना 0.6। इसको 16 चौके 0.4 गुना 2 पर 0.36। अब गुना में है तो जुटेगा पावर 0.4 जोड़ 0.36। इसका मान कितना आ जाएगा 2 पर पावर 100 यही ना आएगा, मतलब 1 हो जाएगा। तो 2 पर 1 पावर का मान कितना 2 आ जाएगा। 2 पर 1 पर पावर का मान 2, 2 पर 2 0 का पावर का मान 1। याद रखना 99.1/7, फिर 99 2/7, 99 3/7, 99 4/7, 99 5/7, 99 6/7। इसमें क्या करना है, इसमें करना है 99 कितना अंक है 1 2 3 4 5 6 गुना 6 कर देंगे। फिर प्लस प्लस है ना, कॉमन ले लिए 1/7, 2/7, 3/7, 4/7, 5/7, फिर 6/7। 99 गुना 6 कितना आ जाएगा 9 छक 54, 9 छक 54 और 5 कितना हो गया 54 5 59। क्या फिर इसको हल कर देंगे 7 लघुत्तम हो जाएगा कितना 2 1 3 3 6 10 10 और 21 हो गया 11 7 ये 3 जोड़ देंगे 94 मार 3 क्या हो जाएगा 597 आंसर। क्या ऐसे कर देंगे।